गाड़ी नंबर 12841 कोरोमंडल एक्सप्रेस जो कि शालीमार से लेकर चेन्नई सेंट्रल के बीच जा रही होती है। स्टेशन से 35 किलोमीटर पहले भागानागा बाजार रेलवे स्टेशन पड़ता है, जहां पर ये दुर्घटना घटी है। भागानागा स्टेशन पर ऑलरेडी एक मालगाड़ी खड़ी थी, जिससे जाकर कोरोमंडल एक्सप्रेस 130 की रफ्तार में टकरा जाती है। और जब ये हादसा हुआ तो बगल वाले ट्रैक पर बेंगलुरु हावड़ा सुपरफास्ट एक्सप्रेस गुजर रही होती है, जो कोरोमंडल से टकराकर पटरी से उतर जाती है और हादसा का शिकार हो जाती है। इस हादसे में 300 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है और 900 से ज्यादा लोग घायल हो चुके हैं।